अस्सलाम वालेकुम जी। हसीब वाइटी लाइफ में खुश आमदीद। आज डेरे पे बहुत ही सुबह अर्ली मॉर्निंग हम डेरे के ऊपर आ गए हैं और आज बहुत सारे काम हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह धान की कटाई का वक्त आ चुका है। चावलों की जो कटाई है उसके लिए हमने जो चुई मशीन है, जिसको हम कबूटा मशीन भी कहते हैं, जिसको छोटी पड़ोली भी कहते हैं, ये देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह मंगवा ली है। ये अभी अनलोडिंग की है इसकी। और यहाँ पे देख सकते हैं जी कबूटा मशीन खड़ी है और सिर्फ त्रेल के जोन सा ना उतरने का इंतज़ार कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज जोन सा धान की जो कटाई है वो शुरू हो जाएगी। ये है जी माशाल्लाह से कबूटा मशीन हमारी, आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, आज बड़ी खुशी का दिन भी है। ठीक है, इन किसान जो होता है उसने अपने पसीना अपना खून सींच के ना फसल लगाई होती है, बड़ी मेहनत की होती है। और इस दफ़ा सैलाब भी आए थे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने करम किया। अल्लाह ताला के रहम, अल्लाह ताला के फ़ज़लो करम के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फसल बहुत बेहतर है बानिस्बत लोगों की। अल्लाह ताला का करम है, जितना शुक्र अदा करें उतना कम है। और अभी थोड़ी सी त्रेल, ये देखें जी, त्रेल बहुत ज़्यादा है, ये आपको दिखा रहे हैं। त्रेल है तो ये थोड़ी सी कम होती है तो कटाई शुरू करते हैं। यहाँ पे देखें जी माशाल्लाह से। ठीक है, सारी हमें चेक करना है। नहीं बटन सोने कोई नहीं है। तोड़ना बढ़िया। मैं ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੁੱਕੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁੱਕਣੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਨੂੰ ਖੜਾਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਆਪੇ ਅੱਗੇ ਕਰਦੀ ਹੈ। जी तो माशाल्लाह फ्रेंड आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दूसरा किला जौन सा है उसकी कटाई शुरू हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये 1847 है और 1847 आप देख सकते हैं माशाल्लाह से। हसीब वाइटी लाइफ चैनल के ऊपर आप कंटेंट देख रहे हैं। कंटेंट पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें। विलेज के अबाउट, विलेज की लाइफ कैसी होती है, विलेज में लोग किस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, किस तरीके से काश्तकारी होती है, ये सारी चीज़ें आप हमारे चैनल के ऊपर देख सकते हैं। जुड़े रहें हमारे यूट्यूब चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। देखें जी माशाल्लाह से यहाँ पे ये जो परात काटी है इसके अंदर कुछ मूंजी जौन सी है वो आई नहीं थी। ठीक है, ब्लेड्स के अंदर, दंदों के अंदर,
तो उसको इकट्ठा किया जा रहा है। ये बंदे लगे हुए हैं, देखें दातरी से काट के उसको दोबारा जो मशीन है उसके आगे रखेंगे ताकि नुकसान ना हो। दाना नहीं लगा। जी तो फ्रेंड माशाल्लाह सुबह हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी गांव का माहौल, खूबसूरती अल्हम्दुलिल्लाह। और कल कटाई के लिए हमने मशीन लगाई थी और ये पेड़ लगा हुआ है मुंजी का अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ देख सकते हैं 3 से 4 एकड़ की हमने कटाई करवाई थी। और यहाँ पे रात बिताई है हमने इस कुल्ली के अंदर। ये कुल्ली बना ली थी क्योंकि त्रेल बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और ये देखें जी ये कुल्ली बनाई थी, यहाँ पे रात सोए हैं हम। माशाल्लाह से आज पहली सुबह जो हमने गांव के अंदर गुजारी है, ठीक है, आपके साथ सुबह सुबह का माहौल शेयर कर रहे हैं हसीब वाईटी लाइफ चैनल के ऊपर। अगर आपको कंटेंट पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें। ये मशीन वाले अपना लोबट लेके आए हुए थे साथ, और इन्होंने यहाँ पे जो है ना सारी रात गुजारी है। ये देख सकते हैं ये कंबल, ठीक है, यहाँ पे पराली डाली हुई है और पराली डाल के यहाँ पे इन्होंने रात गुजारी है, ठीक है। इस त्रेल के अंदर बहुत ही मुश्किल है गांव की लाइफ। अगर गांव का माहौल पुरसुकून है, ठीक है, यहाँ पे अगर कुछ फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे, तो उसके साथ साथ तंगियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं, मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं। बहुत ही मुश्किल ज़िंदगी है यहाँ पे। बड़ी मेहनत करके लोग पैसा कमाते हैं, ठीक है, बड़ी मेहनत करके लोग सरवाइव करते हैं यहाँ पे और ज़िंदगी गुजारते हैं, गुज़र बसर होता है। ये देखें जी इस पराली के ऊपर रात गुजारी है, ठीक है, इन लड़कों ने, ठीक है, जो मशीन के साथ आए हुए थे मज़दूर। और ये उनका ट्रैक्टर खड़ा है, यहाँ पे देख सकते हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह से उन्होंने दोबारा से ये मशीन स्टार्ट कर ली है, ठीक है। अभी त्रेल उतरती है, त्रेल बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं, ये त्रेल बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सुबह सुबह का टाइम है, ये देख सकते हैं, आपको त्रेल दिखा रहे हैं। सुबह सुबह का टाइम है, त्रेल बहुत ज़्यादा है, तो जिसकी वजह से सिर्फ अभी रात को ये चैन टूट गया था इसका, मशीन का। रात को इन्होंने बड़ी मेहनत करके चैन को जोड़ा है, ये वाला चैन टूटा था, ये देखें। तो ये अब उसको लड़का जौन सा ये ऑयल वगैरह लगा रहा है ताकि दोबारा जौन सा कोई मसला मसाइल ना हो। यहाँ पे देख सकते हैं जी, ये मशीन है जिससे कटाई होती है।
माशाल्लाह से ये कटाई हो गई है। जो कल 5 एकड़ कटाई हमने की है वो आपको दिखा रहे हैं। ये देखें जी, बहुत ज़्यादा तरेल पड़ी हुई है। यहाँ पे देख सकते हैं जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह जो सा खत्ता हमने कटा लिया। ये इसकी पराली पड़ी है, अब इसको सेल करेंगे इंशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह से ये सारी कटाई हो गई है कल। ये जितने भी एकड़ हैं कल के व्लॉग में आपके साथ शेयर किया था, ये सारी की सारी कटाई होगी। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये वाली जो उनसी कटाई है ये सारी कटाई करेंगे इंशाल्लाह ताला। ये तोड़ जितनी भी आपको नज़र आ रही है सारी कटाई होगी। माशाल्लाह से 1847 हमने लगाई हुई थी। जौन सा 1847 हमने जौन सा बीज है वो हमने काश्त किया था मूंजी का। तो अल्लाह पाक का करम है, शुक्र है, ठीक है, अल्लाह ताला ने करम किया है, ठीक है, सैलाब के बावजूद, ठीक है। लेकिन फसलें चलें जैसे पहले होती हैं वैसे नहीं थी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया है, ठीक है। पानी टाइम पे निकाल दिया जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह फसलें खड़ी हैं। और कबूटा मशीन मंगवा के हमने इसके अंदर किया ताकि पराली भी बन जाए और पराली हमारी सेल हो जाएगी, ठीक है। उसका ये फ़ायदा होता है कि जो आपने मशीन का जो सा ख़र्चा है ना वो पराली के अंदर से निकल आता है। कोई आपको एक्स्ट्रा एक्सपेंस जो से होते हैं वो नहीं देने पड़ते। यहाँ पे देखें जी माशाल्लाह से खूबसूरत लाइफ, खूबसूरत ज़िंदगी, गांव का माहौल। ये सुबह सुबह सूरज देखें जी माशाल्लाह से, ज़िंदगी रवां दवां, लोग उठ रहे हैं, कोई आ रहा है कोई जा रहा है। शहरों की निस्बत गांव के अंदर लोग सुबह सुबह उठ जाते हैं, ठीक है। और लोगों ने बहुत सारे काम काज करने होते हैं, ठीक है। फसलों को देखना होता है, जानवरों को चारा वगैरह डालना होता है। तो गांव की लाइफ बहुत ही ज़्यादा टफ़ है, बहुत ही ज़्यादा टफ़ है। यहाँ पे शहरों में लोग 12-12 1-1 बजे तक, ठीक है, उन्होंने आराम करना होता है, सोना होता है, ठीक है, रात को लेट नाइट। लेकिन उसकी निस्बत जो गांव के लोग हैं वो बहुत ही मेहनती हैं। देखें जी, हमने अपनी धान की फसल की कटाई करवा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज दूसरा दिन है हमें यहाँ पे कटाई करवाते, और अल्हम्दुलिल्लाह से माशाल्लाह से आप देख सकते हैं फसल की कटाई हो चुकी है। अब ये लास्ट में खत्ता है पनीरी वाला जो आपको हम लास्ट व्लॉग्स के अंदर दिखाते थे। ये खत्ता जौन सा अब इसकी कटाई करवाने लगे हैं, ठीक है। तो माशाल्लाह से आप देख सकते हैं सारी कटाई हो चुकी है। ये इस साइड वाली जौन सी PB07 है, ये रह गई है 1847 की हमने कटाई करवाई है सारी। बीच में कुछ तूफ़ान आ गए थे, सैलाब आ गए थे, जिनकी वजह से कुछ मूंजी जौन सी है वो गिर गई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको जूम करके दिखा रहे हैं। देखें जी, ये बंदा जौन सा ये काट रहा है, ठीक है। ये टलियाँ जौन सी है ये काट के रखेगा और बाद में जौन सा हम ना मशीन के अंदर से उसको गुजारेंगे। और यहाँ पे देखें जी, इसका बन्ना बनाया जा रहा है। यहाँ पे देखें, यहाँ से मशीन गुजारी जाएगी क्योंकि ये हाइड्रोलिक पावर मशीन होती है कबूटा, इस ज़रा सा भी बर्दाश्त नहीं करती है, ठीक है। इसके लिए मुकम्मल जौन सा रास्ता है उसको हमवार करना पड़ता है, रास्ता बनाना पड़ता है अगले खत्ते में जाने के लिए। तो यहाँ पे देखें जी, ये देखें जी, ये इसकी पड़ोली है जहाँ पे दाने जौन से हैं वो
सारे ये जो पराली है वो साइड पे रह जाती है और दाने ये पड़ोली के अंदर जौन से है ना वो इकट्ठे होते हैं। ये देखें जी, रास्ता बन गया। मशीन जौन सी है अगले जो हमारा खत्ता है, अगला किला है, उसके अंदर दाखिल होने लगी है। जी तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको हमारा कंटेंट पसंद आया होगा। विलेज के अबाउट मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग लेके बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए हसीब गुजर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।